किसके साथ? आप पुराना दोस्त है मेरा। अच्छा सुन, मैं ना घर पे तेरा नाम लेके आई हूँ, तो अगर बाई चांस रवि तुझे कॉल करके पूछे ना तो बता दियो कि मैं तेरे साथ। ओके? अरे हाँ, तू टेंशन क्यों ले रही है? एंजॉय कर। थैंक यू सो मच यार। वैसे कौन से रेस्टोरेंट में है? यार मुझे ना बहुत डर लग रहा है कि अगर कभी तेरे पति ने हमें पकड़ लिया तो क्या करेगा वो। डोंट वरी, उस बेवकूफ को मुझ पे इतना भरोसा है ना कि वो सपने में भी नहीं सोच सकता कि मैं उसे धोखा दे रही हूँ। अरे यार 2 साल हो गए हमें डेट करते हुए, आज तक पता लगने दिया है जॉब लगेगा। इतना ओवर कॉन्फिडेंस होना भी अच्छा नहीं होता। तुम यहाँ? इतना ट्रस्ट करता था मैं तुम पे, शायद इसी ट्रस्ट की सजा मिली है मुझे। नहीं नहीं, हम तो बस अच्छे दोस्त हैं और आज मेरा बर्थडे है तो बस ये विश करने आई थी मुझे यहाँ। हाँ रवि, ये मेरा पुराना दोस्त है, मैं सिर्फ इसे यहाँ विश करने आई थी।